दोस्तों सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो, और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको नए वीडियोज के नोटिफिकेशंस मिल पाए। आई होप दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा, और यदि पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको नए वीडियोज के नोटिफिकेशन मिल पाए।